हेलो मिस हसीना जी, आपकी जान का कॉल आया है। हसीना जी, कोई आपसे ज़रूरी बात करना चाहता है, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए। हेलो मिस हसीना, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है? प्लीज़ फ़ोन रिसीव कर लीजिए ना। हसीना जी, प्लीज़ फ़ोन उठाइए, नहीं तो फ़ोन कट जाएगा जी। कोई आपसे ज़रूरी बात करना चाहता है, शायद कोई अर्जेंट बात करनी होगी आपसे। हसीना, योर फ़ोन इज रिंगिंग, प्लीज़ पिक अप द कॉल।